एक ह्यूमन कैट अपनी 2 बेटियों के साथ बरसों बाद पति के घर लौटती है। दरवाजा खुलते ही सास कहती है, तेरे पति ने दूसरी फैमिली बना ली है, अब तुम्हारी यहाँ कोई जगह नहीं, और उन्हें घर से बाहर निकाल देती है। बेटियों के लिए वो बर्तन धोने, फूड डिलीवरी और मोमोज बेचने का काम करती है। धीरे धीरे उसके मोमोज इतने मशहूर हो जाते हैं, माँ के मोमोज नाम से शहर भर में बिकने लगते हैं। जल्द ही उसका भव्य रेस्टोरेंट खुलता है, जहाँ भीड़ उमड़ती है और लोग खुशी खुशी उसके मोमोज खाते हैं। तभी उसका पति फटे कपड़ों में आता है, रोते हुए कहता है, मुझे माफ कर दो। वो गड्डियों में नोट उसके ऊपर फेंक कर कहती है, जब मुझे तुम्हारी जरूरत थी तुमने मुझे ठुकराया, अब मुझे तुम्हारी जरूरत नहीं, और चली जाती है। और पति सड़क पर पछताता रह जाता है।